Good morning, students. This is our lesson number 8, windstorms and cyclones. Orissa was hit by a cyclone with wind speed of 200 km per hour on 18 October 1999. The cyclone smashed 45,000 houses, making 7 lakh people homeless. On 29 October the same year, a second cyclone with speed of 260 km per hour hit Orissa again. It was accompanied by water waves about 9 meters high. Thousands of people lost their lives, property worth of crores of rupees was destroyed. The cyclone affected agriculture, transport, communication and electricity supply. So, Orissa was hit by cyclone, wind speed of 200 kilometer per hour on 18th October 1999. 40,000 houses were smashed and 7 lakh people were homeless. On 29 October, on the next day, 29 October, the same year, a second cyclone, the wind speed of 260 km per hour, hit Orissa again. It was accompanied by water waves about 9 meters high. Thousands of people lost their lives, property worth rupees of crores was destroyed. The cyclone affected agriculture, transport, communication and electricity supply. You can see here, this is the image taken by a satellite of a cyclone approaching the coast of Orissa. But what are cyclones? How are they formed? Why are they so destructive? In this chapter, we shall seek answer to some of these questions. मीन साइक्लोन कैसे बनता है और साइक्लोन कैसे डिस्ट्रक्ट करता है, तो इस चैप्टर में आपको इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन है विंड स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स की. We begin with some activities involving air. These activities will clarify some basic features concerning a cyclone. मीन साइक्लोन कैसे प्रोड्यूस होता है, साइक्लोन कैसे बनता है. Before we begin, remember that the moving air is called a wind. We all know that moving air is called a wind. Now you can see here, air exerts pressure. You need a boil water in the following activity. Take a tin can with lead. आपको एक टिन कैन लेना है जिसमें एक लीड है. अप्रॉक्सीमेटली फिल द हाफ विथ वाटर. आप उसे फिल करेंगे वाटर से और उसे हाफ फिल करना है आपको. हीट द कैन ऑन द कैंडल फ्लेम टिल द वाटर बॉइल्स. लेट द वाटर बॉयल फॉर फ्यू मिनट्स. आपको फ्यू मिनट्स तक मिनट्स तक आपको बॉयल करना है. ब्लो आउट द कैंडल इमीडिएटली. पुट द लीड टाइटली ऑन द कैन. आपको उसमें एक लीड उसमें कवर अप करनी. बी केयरफुल इन हैंडलिंग द हॉट कैन. पुट द कैन केयरफुली इन अ शैलो मेटेलिक वेसल और अ वॉश बेसिन. आपको उसे मेटेलिक वेसल में या वॉश बेसिन में आपको उसे पुट करना है. पोर फ्रेश वाटर ओवर द कैन. व्हाट हैपन्स टू द शेप ऑफ द कैन. यू कैन सी हियर, जो कैन है वो पूरा उसका शेप जो है पूरा मीन्स ख़राब हो जाता है, ऐसे पूरा डिस्ट्रक्ट हो जाता है. आप अगर उसके ऊपर आप चिल्ड वाटर आप उस पर ऐड करोगे तो वो ऐसा हो जाएगा. कैन यू गेस वाई द शेप ऑफ द कैन गेट्स डिस्टॉर्टेड. इफ़ यू कैन नॉट गेट द टिन कैन, टेक अ सॉफ्ट प्लास्टिक बॉटल, फिल इट विथ हॉट वाटर. अगर हम प्लास्टिक बॉटल में उसमें हॉट वाटर पुट करेंगे तो आप बॉटल का शेप चेंज हो जाएगा. आप देख सकते हैं. एम्प्टी द बॉटल एंड इमीडिएटली केप्ट इट टाइटली. प्लेस द बॉटल अंडर रनिंग वाटर. Recall now some of your experiences when you fly a kite. Does the wind coming from your back? If you are in a boat, is it easier to row if there is a wind coming from behind you? Yes. Do you find it is difficulty to ride a bicycle against the direction of the wind? Yes. अगर हम जिस डायरेक्शन से विंड आ रही है अगर हम उसके अक्रॉस जा रहे हैं तो हमें बाइक राइड करने में या बाइसिकल चलाने में हमें प्रॉब्लम होगी. यू नो दैट वी हैव टू फिल एयर इनटू द बाइसिकल ट्यूब टू कीप इट टाइट. येस. ऑल्सो यू नो दैट द बाइसिकल ट्यूब ओवर फिल्ड विथ एयर मे बस्ट. अगर उसमें ज़्यादा हम वो एयर फिल कर देते हैं तो जो हमारा ट्यूब है बाइसिकल का वो फट सकता है, उससे एक्सीडेंट भी हो सकता है. व्हाट इज़ द एयर डूइंग इनसाइड द ट्यूब. Discuss with your friends how the air in the bicycle tube keeps it in shape. All these experiences show that the air exerts pressure. It is due to this pressure that the leaves of trees, banners of flags flutter when the wind. जैसे कि फ्लैग है, ट्रीज़ के जो लीव्स हैं वो सारे फ्लटर करते हैं विंड की वजह से, जब विंड ब्लो करती है तब. You can list some more experiences which show that the air has pressure. Let us now try to explain why the can or the bottle gets distorted. Water is poured over the can. Some steam in the can condenses into water. जो उसकी स्टीम है अगर उसे पूरा मीन्स अगर उसे जगह नहीं मिलेगी, कोई स्पेस नहीं मिलेगी उसके एयर और प्रेशर को जाने के लिए, तो उसका जो कुछ अमाउंट है वो रिड्यूस हो जाएगा एयर इनसाइड में और अगेन वो डिक्रीज़ करने लग जाएगा और उसमें प्रेशर आएगा तो जो बॉटल है या टिन कैन है वो
मीन्स बर्स्ट भी कर सकता है, वो फट भी सकता है. Now high speed winds are accompanied by reduced air pressure. Crumple some small pieces of paper into the ball size smaller than the mouth in an empty bottle. अब आपको क्या करना है, एक empty bottle लेनी है, उसमें कुछ पेपर के स्मॉल पीसेस जो हैं उस बॉटल में आपको मीन्स उसमें पुट करना है. होल्ड द एम्प्टी बॉटल ऑन इट साइड एंड प्लेस द पेपर बॉल जस्ट इनसाइड द माउथ. और आपको उसमें मुंह से माउथ से अपने विंड ब्लो करनी है. Now try to blow on the ball to force it into the bottle. Try the activity with bottles of different sizes. Challenge your friends if they can force. अब आपको देखना है कि उसमें आप कितना फोर्स करके आप उस पेपर के क्रैम्पल पीसेस को आप उसे मूव कर सकते हो, ब्लो कर सकते हो. So here is a page number 82. The paper ball in a blowing into the bottle. Paheli and Bujo are thinking about the following questions. Why is it difficult to force the paper ball into the bottle? एक बॉटल में आपको पेपर को कैसे फोर्सफुली उसमें मीन्स उसे ब्लो करना पड़ता है. सो ब्लो द बलून्स. टेक 2 बलून्स ऑफ अप्रॉक्सीमेटली इक्वल साइज. आपको 2 इक्वल साइज के बलून लेना है. पुट अ लिटिल वाटर इनटू द बलून्स. आपको उन बलून्स में थोड़ा सा वाटर उसमें पुट करना है. ब्लो अप टू द बलून्स एंड टाई ईच वन ऑन टू द स्ट्रिंग. एक स्ट्रिंग में आपको उसे टाई करना है, उसे बांधना है. हैंग द बलून्स 8 to 10 सेंटीमीटर अपार्ट ऑन अ साइकिल, स्पोक और अ स्टिक. Blow the space between the balloons. What did you expect? What happens? Try different ways to blowing on the balloons to see what happens. Now, can you blow and lift? Hold a strip of paper of 20 centimeter long, 3 centimeter wide between your thumb and 4 finger as shown in the figure 8.5. You can see here. ये ऐसा उन्होंने पेपर स्ट्रिप को जो है उसे लिया है, ऐसा लंबा सा स्ट्रिप लिया है और उसे हमें ब्लो करना है. What do you think? Let us try to understand the observation. Where were the observations along the lines you thought? Do you get the feeling that increase the wind speed is accompanied by reduce its pressure? अगर हम विंड की जो स्पीड है हम अगर उसे इंक्रीज़ कर रहे हैं तो एयर का जो प्रेशर है वो धीरे धीरे रिड्यूस होता जा रहा है. व्हेन वी ब्लो इनटू द माउथ ऑफ द बॉटल द एयर नियर द माउथ हैज़ हायर स्पीड. अगर हम उसे माउथ से जो बॉटल को हम उसे विंड पास कर रहे हैं, उसे ब्लो कर रहे हैं, उसमें एयर डाल रहे हैं माउथ से, तो जो दिस डिक्रीज द प्रेशर देयर और उससे वो प्रेशर जो है उसका डिक्रीज़ होते जाएगा. एयर का जो प्रेशर है बॉटल के इनसाइड वो भी डिक्रीज़ होगा. द एयर इनसाइड द बॉटल पुशेस द बॉल आउट. और जो उसके अंदर इनसाइड जो एयर है वो बॉटल को जो पेपर है उसके अंदर वो उसे पुश आउट करेगा बॉल को. नाउ in activity 8.4, you saw that when you blew over the paper strip, it went upwards again. This could happen if blowing over the paper reduced the air pressure above the strip. We see that the increased wind speed is indeed accompanied by reduced air pressure. Can you imagine what would happen if high-speed winds blew over the roofs of buildings? If the roofs were weak, they could be lifted and blown away. If you have any such experiences, share it with your friends. Let us try to understand how winds are produced, how they bring rain, how they can be destructive sometimes. You already know that when air is moved, it is called wind. Air moves from the region where the pressure is high to the region where the pressure is low. Means जब हाई स्पीड विंड जो है वो हमारे रूफ़ के ऊपर से या बिल्डिंग के ऊपर से जा रही होती है तो हमारी रूफ़ जो है जो वीक होती है वो कभी कभी उड़ जाती है. आप देखते हैं जैसे छोटे छोटे जो हट्स होते हैं उसके ऊपर आप मेटल के जो पतरे टाइप होते हैं वो सारा हवा की वजह से उड़ जाता है. तो ऐसा ही है जब विंड्स की वजह से जब रेन वो कैसे रेन लेकर आती है, कैसे कभी वो डिस्ट्रक्टिव हो जाती है. और हमें पता है कि एयर जो है वो एक रीजन से दूसरे रीजन पर जाती है, उसमें एयर प्रेशर जो होता है क्योंकि हाई रीजन एयर प्रेशर इज़ हाई टू द रीजन वेयर द प्रेशर इज़ लो. जहाँ पर प्रेशर लो होता है वहाँ पर एयर का जो प्रेशर होता है वो हाई हो जाता है, विंड का प्रेशर जो लो होता है. द ग्रेटर द डिफरेंस इन प्रेशर द फास्टर द एयर मूव्स. प्रेशर जितना ग्रेटर होगा एयर उतनी ही फास्ट मूव करेगी. बट हाउ द प्रेशर डिफरेंस इज क्रिएटेड इन नेचर. इज द डिफरेंस इन टेम्परेचर इन्वॉल्व द फॉलोइंग एक्टिविटीज़ विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड दिस. एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग. अब एयर कैसे एक्सपांड होता है हीटिंग की वजह से. टेक अ बॉटल ट्यूब, स्ट्रेच अ बलून टाइटली ओवर द नेक
of the tube. You can use a tape to make it tight. Pour some hot water in the beaker. Insert boiling tube with a balloon in the hot water. Observe for 2-3 minutes for any change in shape of the balloon. Take the tube out. Let it cool down to the room temperature. Take some ice cold water in another beaker and place the tube with balloon in cold water for 2-3 minutes. अब आपको क्या करना है, एक बॉइलिंग ट्यूब लेना है, उसे स्ट्रेच करना है, बलून को टाइटली ओवर द नेक ऑफ द ट्यूब उसे स्ट्रेच करना है. यू कैन यूज़ अ टेप और मास्क से टाइट, आपको उसे उसके नेक साइड से, नेक पोर्शन से आपको उसे टाइट करना है. उसमें कुछ हॉट वाटर डालना है, सम हॉट वाटर इन अ बीकर. इंसर्ट द बॉइलिंग ट्यूब, आपको बॉइलिंग ट्यूब उसके अंदर डालना है. विद अ बलून इन द हॉट वाटर. ऑब्जर्व 2-3 मिनट्स फॉर एनी चेंज इन शेप ऑफ द बलून. येस, जब हॉट वाटर जब उसके कॉन्टैक्ट में आएगा तो जो बलून है उसका शेप वो चेंज हो जाएगा. जब आप उसे कूल डाउन करोगे रूम टेम्परेचर पे, या टेक सम आइस कोल्ड वाटर इन अनदर बीकर, प्लेस द ट्यूब विद बलून इन विद कोल्ड वाटर. 2-3 मिनट्स ऑब्जर्व द चेंज इन द शेप. यस, तब हम उसका देखेंगे तो उसका शेप जो है वो फिर से चेंज हो जाएगा. थिंक एंड ट्राई टू आंसर व्हाट मेक्स द बलून इन्फ्लेटेड व्हेन द बॉइलिंग ट्यूब इज प्लेस्ड इन हॉट वाटर. वाई इज द सेम बलून डिफ्लेटेड व्हेन द ट्यूब इज केप्ट इन कोल्ड वाटर. जब हम उस ट्यूब को कोल्ड वाटर में पुट करेंगे तो उसका शेप जो है जैसे पहला था वैसे कि वैसा हो जाएगा. कैन वी इन्फर फ्रॉम द फर्स्ट ऑब्जर्वेशन दैट एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग. येस. कैन यू नाउ स्टेट व्हाट हैपन्स टू द एयर इन द बॉइलिंग ट्यूब व्हेन इट कूल्स डाउन. Next activity, take 2 paper bags of cups. Take 2 paper bags or empty paper cups of the same size. आपको या तो पेपर बैग लेना है या empty कप लेना है, पेपर कप. Hang the 2 bags in the string inverted position on the 2 ends of the metal or wooden stick. आपको या तो एक मेटल की स्ट्रिंग लेनी है या वुडन स्टिक लेना है. Tie a piece of thread in the middle of the stick. इस तरीके से आपको उसे टाई अप करना है. एज इन द बैलेंस, पुट अ बर्निंग कैंडल बिलो ऑन द बैग्स एज शोन इन फिगर. ऑब्जर्व व्हाट हैपन्स. वाई इज द बैलेंस ऑफ द बैग्स डिस्टर्ब. जब उसमें कैंडल का जो एयर है, जो हीट है वो उसमें ब्लो करेगा तो उसका जो बैलेंस है वो चेंज हो जाएगा. डज दिस एक्टिविटी इंडिकेट दैट वार्म एयर राइजेज अप. एज द वार्म एयर राइजेज अप इट पुशेस द बैग अबव द कैंडल. Does the disturbance of the balance suggest that the warm air is lighter than the cold air? Can you now explain why smoke always rises up? Also, it is important to remember that on heating the air expands and occupies more space. When the same thing occupies more space, it becomes lighter. The warm air is therefore lighter than the cold air. वार्म एयर जो होती है वो लाइटर होती है कोल्ड एयर से. दैट इज़ द रीज़न दैट द स्मोक गोज़ अप. और इसी वजह से स्मोक जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में जाती है. इन नेचर देर आर सेवरल सिचुएशंस वेयर वार्म एयर इज राइजेस एट अ प्लेस. द एयर प्रेशर एट द प्लेस इज लोवर्ड. द कोल्ड एयर फ्रॉम द सराउंडिंग एरियाज रशेज इट इन टू द फिल इट्स प्लेस. दिस सेट्स अप कन्वेक्शन इन एयर एज यू लर्नड इट इन चैप्टर 4. So here is a lesson number 8 part 1. In the next session we are going to start our second part, topic 8.4. Wind currents are generated due to uneven heating on the earth. I hope this video will help you to learn at home. Stay home, stay safe, keep learning and watching this video. Stay tuned till the next session. Bye bye, take care, have a joyful day, have a wonderful day.